तो है गाइस, तो कैसे आप लोग फाइनली हम लोग आ गए और एक न्यू पीसी बिल्ड। तो इसमें आपको 6500 में पूरा पीसी सेट हो जाएगा गाइस। तो ये है हमारा केविनेट फ्रंटेक का और 1099। और देखिए 1022 में आपको मिलेगा NVMe वाला मदरबोर्ड H61 और प्रोसेसर मिलेगा आपको i5 थर्ड जनरेशन। और जो रैम इसमें यूज़ किया वो DDR3 8GB कॉन्सिस्टेंट का रैम है गाइस। और बाद में देखिए हमारा जो SATA SSD है वो 240GB वाला है। और बाद में ये CPU फैन है और हमको चाहिए एक पावर सप्लाई। तो गाइस ये है आपका पावर सप्लाई। तो गाइस आपका बजट पीसी रेडी हो गया। लव यू, टेक केयर।